हेलो दोस्तों, गाड़ी हो गया ग्लैमर BS4 जिसका फुल इंजन का काम हुआ है। क्रैंक ब्लॉक सारा चीज़ फिट हो चुका है। ये हो गया इंजन का बाकी पार्ट क्लीन करके रखा हुआ है डीजल से वॉश करके। ये हो गया हेड। इसी तरह का वीडियो देखने के लिए लाइक सब्सक्राइब अवश्य करें, फॉलो कर लीजिए। फॉलो नहीं किए हैं तो आप लोग सपोर्ट कीजिए। इसी तरह का वीडियो आप लोग को दिखाते रहेंगे। श्याम मोटर गैरेज, नक्टी चौक। यह अभी पिस्टन टॉप हो गया है, हेड बूस्ट डाल दिए हैं और इसमें हेड फिट करना है, टेम इंजन फिट करके। बाकी क्लच और मैग्नेट गाड़ी पे चढ़ा करके टाइट करेंगे। इससे क्या होता है, नट बराबर टाइट होगा। हेड कंप्लीट होके गाड़ी में फिट हो चुका है। टाइमिंग मिलाना है और गाड़ी सेट करके स्टार्ट करके देना है। इसी तरह का वीडियो देखने के लिए लाइक सब्सक्राइब अवश्य करें।